अस्सलामुअलैकुम गाइस, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त पेंडू सिंगर और आपके लिए लाए हैं आज न्यू वीडियो। और आप ये देख रहे हैं, ये माल्टों का बाग है। अभी तो खैर माल्टे तोड़ लिए गए हैं इनसे, ठीक है। बाकी नेचुरल ब्यूटी दिस इज़ वेरी गुड माशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त प्रोग्राम इधर चला हुआ है। और वो सामने आप नज़र मार रहे हैं, वो सारे आम के पेड़ हैं, ठीक है। और ये माझों के पाठे हैं, ठीक है। उसके बाद आप देख रहे हैं, ये हमने भेजा है साग बनाना है और एक कुछ सामान लेने के लिए भेजा था उधर से। हाँ जी, ले आए। कितना का मिला है? कितना? जी आप देख सकते हैं, ये जी इसको बोलते हैं, क्या नाम? बाथू। हाँ, बात जी, ये बाथू है। और बाकी मैं आपको व्यू दिखाता हूँ। ओ गट्टू दे पा दो। बाकी मैं आपको व्यू दिखाता हूँ। माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त व्यू है वे जो आप देख रहे हैं, ठीक है। ये मेथी लगी हुई है, ठीक है। माशाल्लाह ये बहुत ही प्यारा व्यू है गांव का, नेचुरल व्यू जिसको बोलते हैं। और माशाल्लाह मैं आपको एक ऐसी चीज़ दिखाने जा रहा हूँ जो आपने सिर्फ खाई तो ज़रूर है, लेकिन लगी हुई बहुत कम लोगों ने देखी है, बहुत ही कम, ठीक है। और वो हमारा है ये लगे हुए। आप लोग बताएं कि ये कमेंट में क्या है, ठीक है। बताएं ये क्या चीज़ है, गौर से देखें और ये बताना है आपने ये क्या चीज़ है, ओके। उसके बाद ये सारा व्यू चेक कर। उसके बाद ये मैं आपको दिखा रहा हूँ। उसके बाद ये है लहसुन लगा हुआ, ठीक है। गौर से देखें। और वो सामने आगे इस लहसुन की जो अगली वाली जो खेत है ना, उसमें प्याज लगा हुआ है, ठीक है। और ये जो इसको बोलते हैं, इसको पंजाबी में बोलते हैं ताड़। मतलब कि ये जो हम गंदम काश्त करते हैं ना जब, तो वो जो उसका जो चूरा सा होता है ना, उसको बोलते हैं, इसको हम ताड़ बोलते हैं। और इसको जो बोलते हैं, इसको बोलते हैं तूड़ी। और इसका एक और नाम भी है, वो उसका नाम है भों। जो बिल्कुल जो जाट बंदे बोलते हैं, इसको भों बोलते हैं, भों। और जो पंजाबी लोग हैं वो इसको बोलते हैं तूड़ी। और बाकी ये आप देख लें, बड़ा प्यारा व्यू है माशाल्लाह, ठीक है। नेचुरल ब्यूटी, नेचुरल हर चीज़ नेचुरल। बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें यार।